हे ब्यूटीफुल पीपल, आज हम बनाएंगे चीज़ पकौड़ा। उसके लिए एक बड़े से बोल में हम 1 कप बेसन लेंगे और उसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और पानी डाल के एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद से हम चीज़ लेंगे और इधर मैंने तेल भी चढ़ा दिया है। बस उस बेसन में इसे हम अच्छे से लपेट लेंगे और फिर तेल में डाल देंगे फ्राई होने के लिए। और याद रखिए कि इसे धीमा आंच पे काफ़ी देर तक इसे पकाएं जिससे चीज़ अंदर तक पूरी अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। अगर आप इसे तुरंत डाल के निकाल लेंगे तो चीज़ अच्छी तरीके से मेल्ट नहीं होगी और जब आप निकालेंगे तो चीज़ फ्रोजन ही रह जाएगा। तो इस तरीके से इसे बाहर निकाल लीजिए और प्रॉपर तरीके से इसे फ्राई कर लीजिए जितनी भी चीज़ आपके पास है। आप चाहें तो इसके पतले स्लाइसेस करके भी आप इसे फ्राई कर सकते हैं और फिर इसे अपने मनपसंद सॉस के साथ सर्व कर दीजिए। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी। और हाँ, इस वीडियो को देखते देखते आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह इजी पीजी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे है और आप जाके देख सकते हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ है। आई होप कि आपको मेरी सारी रेसिपीज़ अच्छी लगेगी और मैंने कोशिश किया है कि मेरे चैनल पे जो भी रेसिपीज़ हो वो काफ़ी टेस्टी, काफ़ी डिलीशियस और काफ़ी ईजी हो बनाने में। तो आप देख सकते हैं कि ये चीज़ बन के बिल्कुल ही तैयार है। और ये देखिए, अगर आप मीडियम आंच पे नहीं करेंगे और उसे तुरंत निकालेंगे तो ये चीज़ इस तरीके से फ्रोज़न रह जाएगा। बट अब मैं आपको दिखाती हूँ कि अगर आप अच्छे से उसे फ्राई करोगे मीडियम आंच पे तो वो कितना ज़्यादा मेल्ट होगा। ये देखिए, ये मीडियम आंच पे मैंने बहुत देर तक फ्राई किया है और आप देख सकेंगे कि अंदर तक कितनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी सारी की सारी चीज़। तो यही डिफरेंस मैं आप लोगों को दिखाना चाहती थी। ये देख सकते हैं आप, जैसे ही आप इसे इस तरीके से तोड़ेंगे वैसे ही चीज़ बाहर ऊज आउट होगा, यानी बाहर मेल्ट होकर निकलेगा। आप देख सकते हैं ये मेल्टेड चीज़ बहुत ही टेस्टी लग रहा है और बहुत ही डिलीशियस लग रहा है। तो इसे धीमा आंच पे बहुत देर तक फ्राई करना है जिससे चीज़ अंदर तक पूरी मेल्ट हो जाए और ये तुरंत सर्व करना है जिससे पूरी मेल्टेड चीज़ मुँह में जाके बर्स्ट आउट हो जाए। तो ये बेसन के पकौड़े के अंदर की सरप्राइज़ है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है। एंड आई होप कि आप सभी लोगों को ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। चीज़ तो हम सभी को पसंद है, इसे देसी स्टाइल में तड़का देने का मज़ा ही कुछ और है। आई होप कि आप लोग इसे ज़रूर एंजॉय करेंगे और मेरी रेसिपी को ज़रूर ही ट्राई करेंगे। ये आप देख सकते हैं चीज़ कैसे बर्स्ट आउट हो रहा है। ये देखिए, वाओ, इट्स लुकिंग यम। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस लवली वीडियो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बाय।